नमस्कार, आप देख रहे हैं इंडिया न्यूज 24। मैं हूं राजवीर सिंह राठौर। नजर डालते हैं देश और प्रदेश की तमाम खबरों की ओर। सागर में लगातार बारिश से घरों और बाजार में भरे पानी की निकासी न होने से नाराज सागर शहर के उपनगर मकरोनिया नगर पालिका क्षेत्र की दीनदयाल नगर कॉलोनी के निवासी ने प्रदर्शन करते हुए सड़क पर जाम लगा दिया। आपको बता दूं कि मकरोनिया नगर पालिका की लापरवाही का दंश वार्डवासी जब ने बारिश शुरू हुई तो भोग रहे थे। वार्ड में जगह जगह गंदगी और अंबार लगा हुआ था। घरों में पानी भरा है, बाजारों में पानी भरा, नालियों में कीचड़ शराब और पानी निकाली गई कोई व्यवस्था नहीं है। इन्हीं बातों के खपा होकर लोगों ने आज यह प्रदर्शन किया। वार्ड वासियों द्वारा इन बखवार को प्रदर्शन की जानकारी मिलते ही नगरपालिका प्रशासन सहित शहर के अन्य अधिकारी मौके पर पहुंचे और लोगों को समझाइश देने की प्रयास किया। इंडिया न्यूज 24 के लिए सागर ब्यूरो चीफ हेमराज लोधी की रिपोर्ट। हमारे में जैसा था उसके हिसाब से हमने चालू कर दिया और ऑलरेडी पिछले 4 दिनों से अप्रूवल होने के बाद से पिछले 4 दिनों से हम लोग लगातार GST डाल रहे हैं बारिश में और अभी तक हमने कितना एक्सपेरिमेंट किया है उसमें से नियरली 70% रोड हमारा ओवर हो गया। अब बाकी बारिश का टाइम है, 7 रोड डाले कुछ टाइम तो देना पड़ेगा। देखिए, यहाँ तो जो टेंडर अप्रूव करता है पहले से उसको ये प्रधान साथ में लेके चलना चाहिए था और आधी से ज़्यादा गलियों में तो नालियाँ ही नहीं है। पानी कहाँ जाएगा आप बताइए ना। आप मेरे साथ चलिए, मैं आपको साथ में ही दिखाता हूँ कि किस किस जगह नाली है, किस किस जगह नहीं है। समस्या को लेकर लोगों ने चक्का जाम किया। ये टाटा कंपनी द्वारा सीवेज लाइन का काम किया जा रहा है और एक दूसरी कंपनी की लाइन डाल रही है। उसमें इन लोगों के द्वारा अभी जो नई लाइन बिछाई गई है, साइड में मिट्टी पड़ी हुई है और कुछ नालियाँ अवरुद्ध हो गई हैं, जिसके कारण कुछ जगह पर जल भराव हो गया है। तो जल भराव के कारण में कहीं रोड पे पानी भरा हुआ है, कहीं कहीं घरों में पानी थोड़ा चला गया, जिसके कारण थोड़ी अवस्था हुई है। सर, अब आगे क्या कार्रवाई की जाएगी? हमने कंपनी के प्रतिनिधियों को बुलाया है यहाँ पे, उनको समझा दिया गया है कि जो मिट्टी रोड पे पड़ी हुई है उसको वो तत्कालिक रूप से हटा लेंगे और उसके ऊपर से मिट्टी डलवाने के लिए वो सहमत हो गए हैं, वो मिट्टी डलवा रहे हैं। और साइड में जो भी नाले वगैरह हैं जहाँ जल भराव रुक रहा है उसको भी तत्काल रूप से